see the light inside you, brighter than the skies. वेलकम बैक दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल पे। तो आज मैं आपके लिए ले आया हूँ Xiaomi का Redmi 11 Lite, जो कि इसमें साउंड प्रॉब्लम दे रहा है। रिंगर ऑडियो वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है, जब हम गाने सुन रहे हैं तब भी आवाज़ नहीं आ रही है, अलार्म भी नहीं बज रहा है। तो हमारा इसमें प्रॉब्लम ऐसा आया है कि हमारे पास सेट आया है उमरेट से, जो कि इसमें प्रॉब्लम मैंने आपको शो करवा दिया हूँ। अभी साउंड का वो आवाज़ कुछ भी नहीं आ रहा है। ये देख लीजिए, मैं आपको रिंगर प्ले करके दिखाया हूँ और इसके पहले मैंने आपको म्यूज़िक भी प्ले करके दिखाया था। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम फ़ोन को खोल लेते हैं। मैंने आपको प्रॉब्लम दिखा दिया हूँ। तो सबसे पहले हमको पैनल खुला हुआ आया है हमारे पास, जो कि हमारे पास एक दुकानदार ने लेके आया है। तो सबसे पहले हम इसको फ़ोन खोल लेते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों, बोर्ड ये लगभग पूरा फ्रेश था जब हमने इसको बनाया है। तो चलिए, Here we go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. तो आप देख सकते हो दोस्तों, ये मीडियाटेक का CPU है। इसका नंबर है MT6833V। तो चलो अब हम इसको निकाल लेते हैं। जहाँ तक कि अभी के जो फ़ोन्स आ रहे हैं, रेडमी के, पोको के, ओप्पो के, जो भी ब्रांड्स है, और वन प्लस ऑल्सो, तो इन सब में जो प्रॉब्लम आ रही है अपडेट करने के बाद, ये चलते चलते फ़ोन आपका बंद हो जा रहा है, या क्या चलते चलते आपका फ़ोन पहले टच काम करना बंद कर रहा है, या कैमरा बंद हो रहा है। तो ये सारी दिक्कत जो आ रही है आपकी प्रोसेसर से आ रही है। जो ये प्रोसेसर, ये चीज़ होती है दोस्तों कि इस प्रोसेसर से, हम इसको CPU भी बोलते हैं, इसके वजह से अपना फ़ोन पूरा वर्किंग करता है। तो सबसे पहले हमको इसको निकाल लेना है, प्रॉपर हीट देना है और स्क्रैपर बराबर डालना है उसको, और प्रॉपर हीट देना है। अगर आप हीट प्रॉपर नहीं दोगे और स्क्रैपर से CPU को उठाओगे तो आपकी जो ट्रैक्स है मदरबोर्ड की, वो भी उसके साथ टूटेगी। उसके बाद फिर आपकी मेहनत डबल हो जाएगी, जिससे फिर आपको पहले जंपर मार के बॉल भी बनाने पड़ेंगे। उसके बाद आप CPU लगाओगे तो आपका फ़ोन ऑन होगा। तो ये देख लीजिए दोस्तों, जब हमने इसका CPU निकाला तो ये थोड़ा हार्ड निकला, जिससे हमारे PCB पे आपस में शॉर्ट भी हो गया था शोल्डर जो पहले का था वो। और चलो अब हम इसको क्लीन कर लेते हैं। हमारा CPU तो उठ चुका है, तो इसको साफ़ अच्छे से कर लेना है दोस्तों। और PCB को और IC को इस तरह साफ़ करना है कि जब आप IC रिबॉल्व करो तो आपको रिबॉलिंग में तकलीफ़ ना हो, और जब आप IC लगाओ तो प्रॉपर आपकी IC बैठे, जिससे फ़ोन वन टाइम में ऑन हो जाए। तो हमें मदरबोर्ड को और IC को कहिए की मदद से और डिसोल्ड वायर की मदद से अच्छे से साफ़ कर लेना होगा। जो कि आप जितनी अच्छा तरह से मदरबोर्ड को साफ़ करोगे, आपकी क्लीनिंग जितनी अच्छी रहेगी, आपका CPU बैठने के बाद उतना ही प्रॉपरली वर्क करेगा और प्रॉपर आपका CPU बैठेगा, जिससे आपको तकलीफ नहीं होगी। तो सबसे पहले हम जितना डिसोल्ड वायर से साफ़ कर सकते हैं उतना कर लेते हैं। उसके बाद हम इसको हल्का सा साफ़ कर लेंगे। उसके बाद जो बचा खुचा होगा इधर उधर शोल्डर, उसको एक बार हम वापस से कहिए से साफ़ कर लेंगे। देख लीजिए, आपके सामने है सारी चीज़ें। और अगर दोस्तों, अगर आप भी शॉप है और आप भी हार्डवेयर का काम करते हो, आप भी CPU बनाते हो, और आपको अगर ऐसी तकलीफ़ आ रही है, तो आप मेरा वीडियो अगर देख रहे हो सॉल्यूशन के लिए, तो बैक टू बैक जो मैं प्रोसेस कर रहा हूँ, आप भी सेम प्रोसेस कीजिए एज इट इज़। एक भी प्रोसेस अगर आप मिस करोगे तो आपको फ़ोन ऑन करने में तकलीफ़ हो जाएगी। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उससे आपको भी फ़ायदा होगा। जो भी मैं आपको नई नई वीडियो डालता रहूँगा वो आपको मिलती रहेगी, आपको प्रॉब्लम्स जो आते हैं वो सॉल्व होते रहेंगे। और अगर से आप कस्टमर हो तो भाइयों, आप देख सकते हो जिस तरह से हम इस फ़ोन को रेडी कर रहे हैं, उसी तरह से अगर आपका भी यही मॉडल है या इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है आपके फ़ोन्स में, तो हम इसी तरह से सेम प्रोसेस आपके भी फ़ोन पे करेंगे, जिससे आपका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा और आपका फ़ोन पहले की जैसा फर्स्ट क्लास चलने लगेगा। तो ये देख लीजिए, हम इसका प्रोसेसर को भी साफ़ कर ले रहे हैं अच्छे से। हमने डिसोल्ड वायर से साफ़ किया है। उसके बाद हम हमारे हथौड़े वाले टूल से भी इसको साफ़ कर लेते हैं। इसके बाद हम एक ढक्कन में लेके उसको थिनर डाल के
हल्का से तार की ब्रश की मदद से साफ कर लेंगे, जो कि आईसी पे जो कार्बन जम चुका है जिस बॉलों पे, वो बॉल क्लीन हो जाए और जब हम इसको रिबॉल करें तो प्रॉपर रिबॉल हो। ये देख लीजिए हमारा CPU साफ़ हो चुका है। तो अब बारी आती है हमको रिबॉल करने की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हमको आईसी को प्रॉपर सेट कर लेना है, जिससे हमारा आईसी प्रॉपर रिबॉल होंगी। और दोस्तों 1 से 2 बार रिवॉल्व कर लेना चाहिए, जिससे फर्स्ट टाइम में अगर कोई बॉल छोटा बड़ा रह गया या कहीं नहीं बना तो सेकंड टाइम में वो एडजस्ट हो जाता है। तो ये देख लीजिए हमारा फर्स्ट टाइम पीपीडी हमने फिल कर लिया है। अभी हम इसको हीट दे रहे हैं और ये हमारा फर्स्ट टाइम रिवॉल्व हो चुकी है। इसको एक बार जो अगर बॉल कोई ऊपर आया होगा या हवा में लटक रहा होगा, इसको कटिंग करके उसको उसकी जगह पे सेट कर लेंगे। फिर उसके बाद ये देख लीजिए जहाँ आपको चमकते हुआ नज़र आ रहा होगा स्टेंसिल में, वहाँ पे वो शॉर्ट है, मतलब बॉल वहाँ का छोटा है, तो इस वजह से हमको दूसरी बार फिल करना पड़ रहा है। तो इसको हम प्रॉपर फिल कर लेते हैं। उसके बाद हम इसको हीट करके रिवॉल्व करके डन कर देंगे। तो ये देख लीजिए दोस्तों, मैं आपको फिर एक बार बोलूँगा, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये देख लीजिए दोस्तों, ये हमारा प्रोसेसर रिवॉल्व हो चुका है। अब इस पर हमको हल्का सा पेस्ट लगा के हीट मार देनी होती है। तो पेस्ट हमने लगा दिया है, ये देख ले सकते हैं। तो चलो अब हम आते हैं मदरबोर्ड की तरफ। इस पर हमको हल्की सी पेस्ट लगानी है दोस्तों, और इसके ऊपर CPU उसकी जगह पे प्रॉपर सेट करके उसको प्रॉपर हीट देके उसको उसकी जगह पे सेट करना है। अगर आपको भी आपका फ़ोन मेरे पास रिपेयर के लिए अगर भेजना हो तो वीडियो में मेरा नंबर दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ होता है, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल भी कर सकते हो। तो हम आपका भी फ़ोन इसी तरह अच्छे से अच्छा और जल्द से जल्द रिपेयर करके दे देंगे। अपकमिंग वीडियो और भी एक आ रही है OnePlus 7T की, जो कि हमारे पास जोधपुर से आया है, तो उसकी डिटेल मैं आपको उसी वीडियो में देता हूँ। अभी फ़िलहाल में हम सबसे पहले इसका प्रोसेसर उसकी जगह पे प्रॉपर सेट कर लेते हैं। तो ये देख लीजिए मैंने हीट देना स्टार्ट कर दिया है। जैसे आईसी के अंदर से पेस्ट बाहर आता हुआ नज़र आएगा तो हमको समझना है कि हमारी आईसी प्रॉपर लग रही है। तो ये देख लीजिए अभी पेस्ट बाहर आना स्टार्ट हो चुका है। तो इसको हम और थोड़ी से 2-4 सेकेंड की हीट देंगे, जिससे वो प्रॉपर सेट हो जाएगा। तो ये देख लीजिए अब मुझे ऐसा लगता है कि हमारा सेट हो चुका है। तो इसको अब थोड़ा ठंडा होकर हम चेक कर लेंगे। ये हमारा ठंडा हो चुका है मदरबोर्ड। तो ये देख लीजिए इसके सामने पीछे की कंडीशन, और हमको सामने की भी शील्ड उतारनी पड़ी है, तो हमने वो भी उतार दिया है। तो लेट्स चेक, अब इसको चेक करते हैं अपन। तो सबसे पहले इसको प्रॉपर फ्रेम में बिठाना है आपको मदरबोर्ड को। इधर उधर बैठेगा तो आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा, क्योंकि ऑन ऑफ पत्ता उसके टच में होता है बॉडी के, तो उसको प्रॉपर कनेक्टिविटी मिलना ज़रूरी है। तो ये देख लीजिए दोस्तों, अभी हम ऑन कर रहे हैं, ये हमारा सेट ऑन हो चुका है। ये हमारा फर्स्ट टाइम में इसलिए हुआ कि हमने प्रॉपर क्लीनिंग की है। क्लीनिंग बहुत इम्पोर्टेंट है। आप जब भी जो भी फ़ोन बनाओ, कोई भी प्रॉब्लम के लिए फ़ोन बनाओ आप। तो ये देख लीजिए दोस्तों, अभी हमारा फ़ोन स्टार्ट हो रहा है। MI का लोगो आ गया है, नीचे एंड्रॉयड भी लिख के आ गया है, 3 डॉट्स आ गए। 3 डॉट्स का मतलब हम ये मानते हैं कि हमारा फ़ोन अभी आगे बढ़ेगा और स्टार्ट हो जाएगा। तो चलो देखते हैं, वेट एंड वॉच। ये देख लीजिए दोस्तों, हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। ये हमने स्क्रीन लॉक खोल दिया। ये हम पहले टाइप करके मैं दिखा देता हूँ आपको। टच भी प्रॉपर वर्क कर रहा है जैसे पहले कर रहा था। ये देख लीजिए, अब हम इसका साउंड चेक कर रहे हैं। ये सोहेल भाई बोल रहे हैं कि फोन लगा रहा हूँ 5 मिनट को। तुम्हारा ईयरफोन मैं ले रहा हूँ, मेरे को आपको रिंगर का आवाज़ सुनाई दिया होगा, और साथ ही साथ बैकग्राउंड में भी वॉइस आ रही है, तो आप वो थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए, तो आप अच्छी तरह से देख लीजिए।